जब तुम पर मुश्किलात बने ना तो नंबर ना तलाश करो कि फुला का नंबर कहाँ है, फुला का नंबर कहाँ है। कोई रात ढूंढो जो सिर्फ रब की रजा के लिए गुजरी हो। कोई नेकी तलाश करो जो फकत अल्लाह के लिए की हो। कोई आंसू ढूंढो जो तुमने किसी मिस्कीन यतीम के पूछे हो। कोई ऐसा शख्स जो तड़प के रो रहा था लेकिन तुम्हारी वजह से हंसा हो। कोई माँ जिसने राह जाते तुम्हें दुआ दी हो कि बेटा जा तू जीता रहे। कोई बूढ़ा शख्स जिसने दुआ दी हो कि अल्लाह दुनिया और आखिरत में तेरा भला करे। कोई यतीम, कोई लावारिस, कोई कमजोर, कोई शख्स जिसकी रूह से तुम्हारे लिए दुआ निकली हो। कोई बैठा हुआ मुझे दूर दुआ देता है। मैं डूबता हूं पर समुंदर उछाल देता है।